दोस्तों आज बना रही हो हम लोग बटाटा वड़ा। इधर बोलते हैं बटाटा वड़ा, बड़ा पाव जैसा, और हम लोग को उधर बंगाली में बोलते हैं चॉप। तो क्या क्या उपकरण लग रहे हैं अभी आपको दिखा रही हूँ मैं। उबलते हुआ बटाटा, कांदा, लहसुन, अदरक, मिर्ची, सिंगदाना, सूखा मिर्ची और जीरा, बेसन और बेकिंग सोडा, तेल, नमक और बस। मैं अभी ये सबको पहले भून लेना पड़ता है, थोड़ा सा ऑयल देके भूनना पड़ता है, और फिर बाद में मैं ये मसाला है ना सिलबट्टा में मैं पीस लूंगी। बस अभी हम लोग स्टार्ट करें। थोड़ा सा मिर्ची कलर वाला मिर्ची पाउडर जो थोड़ा का थोड़ा मेरून कलर है इसलिए आलू में भी स्वादिष्ट अनुसार ना